ये देखो बच्चों, एक्सकावेटर। एक्सकावेटर को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी खोदने का काम करती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी ढकेलने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी को समतल बनाती है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर ले जाने का काम करती हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाने का काम करती है। ये देखो बच्चों, लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर मशीन कहते हैं। ये मिट्टी उठाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये रोड को दबाकर समतल करता है। ये देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। ये देखो बच्चों, फॉर्कलिफ्ट। फॉर्कलिफ्ट को हिंदी में फॉर्कलिफ्ट कहते हैं। ये सामान उठाने का काम करता है। चलो मेरे प्यारे बच्चों, ये है ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर मशीन कहते हैं। ये सड़क को बराबर करता है। चलो मेरे प्यारे बच्चों, ये है ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं। यह जमीन में नाली बनाता है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पेवर। पेवर को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। ये सड़क बनाने का काम करती है। चलो मेरे प्यारे बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ड्रैग लाइन एक्सकवेटर। इसे हिंदी में ड्रैग लाइन खुदाई मशीन कहते हैं। चलो मेरे प्यारे बच्चों, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। चलो मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, ये है मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। चलो मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, ये है कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में कॉम्पैक्टर मशीन कहते हैं। ये जमीन को दबाता है। चलो बच्चों, आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, ये है एस्फॉल्ट प्लांट। एस्फॉल्ट प्लांट को हिंदी में डामर बनाने की मशीन कहते हैं। तैयार करता है। चलो मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, ये है वाटर टैंक। वाटर टैंक को हिंदी में पानी की टंकी कहते हैं। चलो मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। ये है पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में पाइल ड्राइवर बोलते हैं।